नमस्कार दोस्तों, द पेरिपेटेटिक हॉबिस्ट में आप सबका स्वागत है। मैं हूं वसीम और आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको दिखाऊंगा मैंने किस तरह बनाई है लो कॉस्ट आइवरी सिर्फ महज 15,000 में, और इसे बनाने में लगे हैं सिर्फ 2 दिन। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये जाली का नाप लेना कितना लगेगा तो कितना आता है एक बात है, देखने बहुत खूबसूरत लग रहा है। देख के लग रहा कि हाँ ये यही बात है। तो जॉइंट ज्यादा हो गया। This is a view of my ivory. Definitely, I will love to give my loved ones this ivory. There are some flaws which I need to correct. कई जगह इन्होंने कचरा ये डोल है। इस तरह दिखता है मेरा ivory। ये फार्म अभी बन रही है। Almost completed, बस ये आगे है। लाइटिंग काम करानी है, फैन लगानी है।